और मित्र से चोरी या तो निर्धन होता है या तो कोड़ी होता है। महाराज भगवान से झूठ बोल गए, लेकिन झूठ बोलने के बाद में कन्हैया कहने लगे क्या खा रहे हो। उसी समय महाराज कहने लगे हैं कि आपको नहीं पता है, मेरे धन की वजह से दांत किटकिटा रहे, खा कुछ नहीं रहे। झूठ बोल गए कन्हैया से। इधर लौट करके गुरु मैया के पास में आए, लकड़ियों को दिया। वहीं से सुदामा और कन्हैया ने अपने आप को विदा किया, क्योंकि इनकी शिक्षा भी पूर्ण हो चुकी थी। इन दोनों को अलग होना पड़ा। भाई भाई अपनी भेंट दे करके एक दूसरे से अलग हो गए। एक दिन की बात है महाराज, एक दिन की बात है। सुदामा जी को इतनी गरीबी आ गई, इतनी गरीबी आ गई, और गरीबी का साथ देने वाला कोई नहीं होता है। गरीब का साथ देने वाला कोई नहीं होता है। और कहा भी है कवि ने कि दुनिया में गरीबों का, कि दुनिया में गरीबों का सम्मान नहीं होता। गरीब का कोई साथ देने वाला भी नहीं होता है। एक दिन की बात है महाराज, सुदामा जी सारा दिन होता है, सारा दिन हो जाता है, भोजन तक नहीं मिलता है। और स्थिति यहाँ तक आ गई कि दिन भर बेचारे द्वार द्वार दाता दाता चिल्लाते हैं। किसी रोज वो जी भर के वो आटा दाल न पाते हैं। सुदामा जी की वो हालत बनी है, आ जाओ भैया आ जाओ। वो हालत बनी है महाराज कि सारा दिन हो जाता है, सारा दिन हो जाता है मांगते खाते।
दिन भर बेचारे द्वार द्वार दाता दाता चिल्लाते, और किसी रोज वो जी भर के और दान न पाते हैं। गरम मठा मिले तो नमक नहीं, जो नमक मिले तो मठा नहीं। महाराज वो हालत हो गई है सुदामा की। गरम मठा मिले तो नमक नहीं, और नमक मिले तो मठा नहीं। एक घर मांगा 10 घर मांगा, लोटे भर आटा मिला नहीं। अरे 3 गरीब का होत न कोई, जो गरीब को लड़ाए। अरे गरीबी में न कोई साथ देवे, हर रोज वो जान सताए। अरे अमीर की दुनिया होती प्यारे, ना गरीब से तपाए। और ऐसे गरीब तुमको मेरे भैया दुखिया भी ठुकराए। अरे ऐसी गरीबी आई गई उन पे, जो आटा डाल न पाए। और ऐसे गरीब की काई कहे, जो जी भर भोजन पाए। अरे दुखियारी सबका होता, पर अमीर ना कोई होता। और दुखिया का सम्मान करोगे, से हर पल होगा। ताज़ कर लो हरे से प्यार, जब दुनिया नहीं जाने। ताज़ कर लो हरी से प्यार, जब दुनिया नहीं जाने। इधर भगवान पे इतनी सुदामा पे गरीबी आ गई है। एक दिन की बात है, अपने पत्नी से सुदामा जी कहने लगे, तो मैंने बताया मेरे घर में इतनी गरीबी क्यों आ गई है। उसी समय महाराज कहने लगे हैं सुदामा जी अपनी पत्नी से, कि हम गुरुकुल में जब पढ़े, कि हम गुरुकुल में जब पढ़े, कृष्ण मेरे सहपाठी थे।
उसी समय मोहन ने पूछा, मैंने उलटे जवाब दे। अरे भाई कारण हो मेरी प्यारी, हम तीन गरीब हैं, हम गुरुकुल में जब पढ़े, श्याम मेरे से पाटी थे, हम गुरुकुल में जब पढ़े। इधर भगवान अपनी पत्नी को बताते हुए सुदामा जी चले और आ रहे हैं, कहने लगी है मैया कि तुम एक काम करो, मोहन से क्षमा मांग लो और मोहन के दरबार में जा करके। तो सुदामा कहने लगे मैं अपना मुख कैसे दिखाऊंगा। उसी समय महाराज इधर भगवान से मिलने के लिए सुदामा चले और जब द्वारिका नगरी में पहुंचे हैं, द्वारिका नगरी में पहुंचे महाराज, तो सुदामा की हालत को देख करके पहरेदारों ने अंदर नहीं जाने दिया। लेकिन तब तक भगवान ने क्या किया,